नमस्कार। श्रीवास्तव जी दिख रहे हैं, कमेंट ऊपर चला गया है। बहुत बहुत नमस्कार। मेरी आवाज़ आ रही है क्या आप लोग तक? ज़रा सा बताएं आप कमेंट से कि आवाज़ आप लोग के पास आ रही है मेरी। सर देवेंद्र सर नमस्कार। आवाज़ आ रही है आपके पास? कमेंट्स करके ये बता दीजिए आवाज़ आ रही है, फिर मैं अपना स्टार्ट करूँ। ओके, अशोक श्रीवास्तव जी बता रहे हैं कि आवाज़ आ रही है। बहुत बहुत धन्यवाद। सबसे पहले तो नमस्कार, मैं झरना माथुर देहरादून से, और सबसे पहले मैं इस मंच को नमन करती हूँ गीत के मीत और आप इसके संस्थापक आदरणीय श्री देवेंद्र दीवान जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने मुझे इस मंच पे अपना काव्य पाठ प्रस्तुत करने का मौका दिया। और साथ ही साथ इन मंच के जो भी जुड़े हैं विदुषी, उन सब का मैं आभार व्यक्त करना चाहती हूँ। और बहुत बहुत आभार आप सभी लोगों का जो अपना वक्त निकाल के मेरे पास आए हैं, मेरा काव्य पाठ सुनने के लिए आए हैं। मैं अपना छोटा सा इंट्रोडक्शन दे देती हूँ कि मैं बरेली से, माई बर्थ प्लेस इज़ बरेली, और मेरी मैरिज जो है देहरादून में हुई है। और मैं इकोनॉमिक्स और म्यूज़िक में एमए हूँ। मैंने एमएड किया हुआ है। 20 साल इंटर कॉलेज और डिग्री कॉलेज में पढ़ाया है, लेकिन 5 साल पहले मुझे मदर इन लॉ की तबीयत ख़राब होने की वजह से मेरे को जॉब छोड़नी पड़ी। और उसके बाद से मैंने अपना 1 साल से मैं अपना लिखने का कार्य कर रही हूँ। उसमें मैं छंद मुक्त कविताएं, गीत और गज़ल, आर्टिकल्स ये सब लिखती हूँ। पहले मैं बरेली में जब थी तो मैं वहाँ पे दूरदर्शन पे अपने प्रोग्राम्स करती थी, गाने गाती थी। और अब जो है मैं अपना एक पेज है मेरा, कुछ पंक्तियाँ करके, उस पर एक इंटरव्यू भी करती हूँ, आप लोगों को बुलाती हूँ। और साथ ही साथ मैं यूट्यूब है मेरा अपना, वो एक किचन ब्लॉग है उसमें, और जो मेरी अपनी खुद की इन्वेंट करी हुई रेसिपी हैं। उस किचन ब्लॉग की खासियत यही है कि मेरी खुद की रेसिपी हैं। तो ये मेरा परिचय है, और जैसे कि परंपरा ही है। अवधेश कुमार जी, आपका बहुत बहुत हार्दिक आभार। आप जुड़े हुए हैं देवेंद्र दीवान जी, आपका बहुत बहुत आभार। आप सब जुड़े हुए हैं, और जो लोग भी जुड़े हैं, अशोक जी जुड़े हुए हैं, आप सबका हार्दिक आभार। और मैं अपना काव्य पाठ प्रारंभ करने से पहले, जैसे एक परंपरा है सरस्वती वंदना, तो सबसे पहले मैं सरस्वती वंदना आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। दूर अंधकार हो, ज्ञान का प्रकाश हो, सत्य मार्ग पे चलूं, नेकता का गाज हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ। मन में विश्वास हो, स्वाभिमान साथ हो, हम जो भी करें दृढ़ता का साथ हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ। तन में मेरे मल हो, मन में वीरता हो, दुष्टों का संहार करूं, हिम्मत मेरे साथ हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ। वाणी मधुर हो, कोमलता का बास हो, प्रेम की वर्षा करूं, खुशियों का साथ हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ। रूप श्रृंगार हो, साथ में सुहाग हो, धर्म का पालन करूं, पावनता साथ हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ।
सबका कल्याण हो, जग का कल्याण हो, देश आगे बढ़े, सपने साकार हो। वरदे शारदे माँ, वरदे शारदे माँ। दिनेश श्रीवास्तव जी जुड़े हुए हैं, आपका बहुत बहुत हार्दिक आभार। और मेहरा जी जुड़े हुए हैं, उनका भी हार्दिक आभार। अशोक जी जुड़े हुए हैं, अवधेश जी जुड़े, आप सबका मैं हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। और इसी के साथ मैंने एक मुक्तक आपके सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। इन आँखों की शरारत को ये पलकें भी समझती हैं, इन आँखों की शरारत को ये पलकें भी समझती हैं। दिलों का हाल बयां करती यही हर बात कहती है, दिलों का हाल बयां करती यही हर बात कहती है। जो इनकी जान को समझा उन्हीं ने इनको है जाना, जो इनकी जान को समझा उन्हीं ने इनको है जाना। इज़ारे इश्क में झुकती और इनकार में ये उठती हैं, इज़ारे इश्क में झुकती और इनकार में ये उठती हैं। इन आँखों की शरारत को ये पलकें भी समझती हैं। और आगे इसका मेरा एक शेर। दोस्तों ये ज़िंदगी भी खूबसूरत गुलाब सी है, दोस्तों ये ज़िंदगी खूबसूरत गुलाब सी है, कांटों से भरी पर जीने की चाहत लाजवाब सी है, कांटों से भरी पर जीने की चाहत लाजवाब सी है। जिशान कुरैशी जी जुड़ चुके हैं, आपका बहुत बहुत हार्दिक आभार। और इसके साथ ही मैं अपने आप लोगों के लिए कुछ कहना चाहती हूँ कि मैं शब्दों को पंक्तियों में पिरो कर लिखती रहूँ, मैं शब्दों को पंक्तियों में पिरो कर लिखती रहूँ, अल्फाजों को रस में डुबो कहती रहूँ, अल्फाजों को रस में डुबो कहती रहूँ। आप श्रोता मुझे मेरे यूं ही सुनते रहें, आप श्रोता मुझे मेरे यूं ही सुनते रहें। आशीर्वाद मैं लेती रहूं, आशीर्वाद और मैं लेती रहूं। मैं मन की भावनाओं को कहती रहूं, मैं मन की भावनाओं को कहती रहूं। दिल की गहराइयों से सच लिखती रहूं, दिल की गहराइयों से सच लिखती रहूं। मैं और आप एक बंधन में बंधे, मैं और आप एक बंधन में बंधे। आप मुझसे आपसे मैं कहती रहूं, आप मुझसे मैं आपसे कहती रहूं। जब हम कोई भी परफॉर्मेंस करते हैं तो हमारे और दर्शकों के बीच में एक रिश्ता जुड़ जाता है, और जब ये रिश्ता जुड़ता है तो काव्य पाठ सुनने और सुनाने का आनंद दोगुना चौगुना हो जाता है। उसी बातों को मैंने कहा है कि जब मैं अपना काव्य पाठ करूं तो आप लोग जो सुने तो अपनी बातों को मुझ तक पहुंचाएं, मैं अपनी बात को आप तक पहुंचाती हूं, और इससे सीखने सिखाने का क्रम बढ़ता रहेगा। आप लोगों का आशीर्वाद भी मिलेगा और मैं भी आप लोगों को अपनी कला से, विद्या से आपको परिचित कराती चलूँगी। तो अब इसी के साथ अब आगे बढ़ते हैं। ये एक गाना मैंने जब मतलब मेरे ख्याल से जब 80-90 ईयर्स की एज रही होगी बीए हुए में, तब मेरा ये गाना मैंने लिखा था। ये मेरा फर्स्ट सॉन्ग है, लाइव का पहला सॉन्ग, और ये मुझे बहुत पसंद है। उस समय वो भावनाएं जो एक लड़की शादी से पहले होती है, उसके मन में बहुत सारे सपने होते हैं और उनको वो सोच के जो कल्पना करती है, उसको मैंने लिखने का प्रयास किया है। आप सभी लोग जो जुड़ रहे हैं उन सब का मैं हार्दिक आभार। साक्षी जी भी जुड़ी हैं, और जिशान जी भी, देवेंद्र जी भी, और दिनेश जी भी, और मेहराज सर भी, सब लोग जुड़े हुए। अशोक जी, अवधेश जी, आप सभी का हार्दिक आभार मैं व्यक्त करती हूँ। और ये मेरा आगे प्रस्तुति मन की बात हो। मन की बात हो, अपनी ही बात हो, मन की बात हो, अपनी ही बात हो, मेरे जीवन में खुशी की बात हो, मेरे जीवन में खुशी की बात हो। मन की बात हो, मन की बात हो,
दूर गगन में मैं उड़ जाऊं, चंदा को छू कर आऊं, किसी के हाथ ना आऊं, मन ही मन तेराऊं, सखियाँ साथ हो, सखियाँ साथ हो, मन की बात हो, मन की बात हो। गुलों से ज़्यादा सुंदर बनूं मैं प्यारी दुल्हन, डोली में बैठ के मैं पिया के खचाऊं, पिया का प्यार हो, पिया का प्यार हो, मन की बात हो, मन की बात हो, मन की बात हो, अपनी ही बात हो, मेरे जीवन में खुशी की सौगात हो, मन की बात हो, मन की बात हो। अब इसी के साथ आगे एक शेर में ना, यारों ने सजाई है महफिल यार की, यारों ने सजाई है महफिल यार की, हर चेहरे पे रौनक है प्यार की, यारों ने सजाई है महफिल यार की, हर चेहरे पे रौनक है प्यार की, बड़े कश्मकश और मुद्दत के बाद आई है ये घड़ियाँ इजहार की, बड़े कश्मकश और मुद्दत के बाद आई है ये घड़ियाँ इजहार की। इसी के साथ ही मैंने एक भजन भी लिखा है, भजन भी मैं लिखती हूँ और आप लोगों के सामने एक भजन की प्रस्तुति भी देना चाहती हूँ, भजन सुना रही हूँ। कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी गोविंद कहो, कभी गोपाल कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी गोविंद कहो, कभी गोपाल कहो, कभी कृष्णा कहो। देवकी ने जन्मा, यशोदा ने पाला, है पेता बासो नंद कलाला। देवकी ने जन्मा, यशोदा ने पाला, है बेता बासो नंद कलाला। कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी गोविंद कहो, कभी गोपाल कहो, कभी कृष्णा कहो। माखन खाए छेड़े ब्रजबाला, है बड़ा नटखट नंद कलाला। माखन खाए छेड़े ब्रजबाला, है बड़ा नटखट नंद कलाला। कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो। राधा ने चाहा मीरा का डोला, है सबका खिबैया जीवन तर डाला। कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो। अपने ही रंग में रंग दे मुझको, जित देखूं तूत नंद कलाला। अपने ही रंग में रंग दे मुझको, जित देखूं उत नंद कलाला। कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी कृष्णा कहो, कभी राधे कहो, कभी गोविंद कहो, कभी नंद कहो, कभी कृष्णा कहो। और इसी के साथ आगे बढ़ती हूँ मैं अपनी गज़ल की तरफ। एक मज़े गज़ल। पूछते हो खता
क्या हुई प्यार में, एक चुभन दर्द की मिल गई प्यार में, पूछते हो खता क्या हुई प्यार में, एक चुभन दर्द की मिल गई प्यार में, इश्क मुझसे किया फिर जुदा हो गए, इश्क मुझसे किया फिर जुदा हो गए, आप आज चाहत मेरी जगी प्यार में, आज चाहत जगी मेरी प्यार में, आपको पालूं दिल में हसरत रही, आपको पालूं दिल में हसरत रही, बेकरारी ये मेरी बड़ी प्यार में, बेकरारी ये मेरी बड़ी प्यार में, इश्क के ही बहाने जो चलते रहे, इश्क के ही बहाने जो चलते रहे, उनके हाथों गई मैं ठगी प्यार में, उनके हाथों गई मैं ठगी प्यार में, जिंदगी का ये झरना वही थम गया, जिंदगी का ये झरना वही थम गया, मुझको जब से है ठोकर लगी प्यार में, मुझको जब से है ठोकर लगी प्यार में, पूछते हो खता क्या हुई प्यार में, पूछते हो खता क्या हुई प्यार में, एक चुभन दर्द की मिल गई प्यार में, एक चुभन दर्द की मिल गई प्यार में, हा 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 हा। और एक ये मैं अक्सर सुनाती हूँ, ये मेरा बड़ा मनपसंद गीत है कि ये इससे रिलेटेड है कि कोरोना के समय में क्या क्या हुआ। एक तो सब लेडीज़ हैं किचन में चले गए, बाहर से कुछ लाना नहीं था, सारी महिलाएं जो हैं किचन के कार्यों में व्यस्त हो गई। और एक काम और हुआ जिसे मैं अपनी कविता के माध्यम से आप लोगों के सामने लेके आती हूँ कि क्या हुआ इस कलयुग में, ये कोरोना में काल में क्या क्या किया हमने। तो सुनिए, कलयुग के कोरोना काल में, कलयुग के कोरोना काल में कवियों का रेला आ गया, कलयुग के कोरोना काल में कवियों का रेला आ गया, वाजी कुब्जी बा लाजवाब का मेला आ गया, वाजी कुब्जी बा लाजवाब का मेला आ गया, कलयुग के कोरोना काल में। अब क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, ऑनलाइन काव्य मंच खुले और काव्य पाठ प्रारंभ हुआ, ऑनलाइन काव्य मंच खुले और काव्य पाठ प्रारंभ हुआ, घर घर सबके कवि निकले उनका लिखना आरंभ हुआ, घर घर सबके कवि निकले उनका लिखना आरंभ हुआ। फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, हम भी कुछ पढ़ लिख लेते थे, हमने भी अपना भाव लिखा, हम भी कुछ पढ़ लिख लेते थे, हमने भी अपना भाव लिखा, ताना बाना जोड़ जाड़ के हमने भी कविता का रूप लिखा, ताना बाना जोड़ जाड़ के हमने भी कविता का रूप लिखा। फिर क्या हुआ, फिर आई सीखने की बारी, गुरुजनों का प्रचार बढ़ा, फिर आई सीखने की बारी, गुरुजनों का प्रचार बढ़ा, सीखते सिखाते बात बढ़ी और गोष्ठियों का बाजार बढ़ा, सीखते सिखाते बात बढ़ी और गोष्ठियों का प्रचार बढ़ा। फिर क्या हुआ, कलयुग के कोरोना काल में कवियों का रेला आ गया, कलयुग के कोरोना काल में
कवियों का रेला आ गया, बाजी कुब्जी भा, लाजवाब का मेला आ गया कलयुग के कोरोना काल में। तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने कोरोना काल में फेस करी और ये सारी चीज़ें हुई, और जो भी लोग थे सब पढ़ने लगे। जो भी लोग मेरे साथ जुड़ रहे हैं उन सब का मैं हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। दिनेश जी दिखाई दे रहे हैं, देवेंद्र जी आपका बहुत आभार। अभी अमित जी भी जुड़े थे और मुझे और कमेंट्स नहीं दिख पा रहे हैं। और इसी के साथ फिर आगे बढ़ते हैं। एक यादों की खिड़की, मैंने एक कविता लिखी थी अभी 2 महीने पहले, 2-3 साल के बाद, काफ़ी समय के बाद मैं अपने मायके गई, और वहाँ से मैं जब लौट रही थी तो गाड़ी में अचानक ही, जब मायके से लड़कियों का लौटना होता है तो मन वैसे ही ख़राब होता है, और साथ में वो सारी चीज़ें याद आने लगती हैं, और अब जब लिखने लगे तो हाथ रुकना तो मुश्किल है। शैलेंद्र जी अब बहुत बहुत धन्यवाद, आप जो कह रहे हैं कोरोना काल आपको पसंद आया, और जो भी कमेंट्स कर रहे हैं, मैं कमेंट पे ध्यान नहीं दे रही हूँ, मैं अभी काव्य पाठ पे ध्यान दे रही हूँ। उसके बाद आप सभी का मैं धन्यवाद करूँगी, जवाब दूँगी। तो उस समय जब मैं लौटी तो यादें अपने परिवार की, अपने बचपन से लेके जहाँ अब तक उम्र की जहाँ आ जाती है हमारी, उस सब की बातें एकदम से दिमाग में घूम पड़ती हैं। और फिर मैंने उसी समय एक कविता लिख डाली, यादों की खिड़की। और यादों की खिड़की को मैं आपके सामने पढ़ने जा रही हूँ कि मैंने जब अपनी यादों की खिड़की खोली, मैंने जब अपनी यादों की खिड़की खोली, खुद को अपने बचपन की यादों में पाया। मैंने जब अपनी यादों की खिड़की खोली, खुद को अपने बचपन की यादों में पाया। जिंदगी के सुनहरे वक्त को फिर से जिया, जिंदगी के सुनहरे वक्त को फिर से जिया। खुद को स्कूल खेल खिलौनों के वादों में पाया, खुद को स्कूल खेल खिलौने के वादों में पाया। माँ की ममता पिता का प्यार महसूस किया, माँ की ममता पिता का प्यार महसूस किया, तो खुद को उसकी आंचल की मुरादों में पाया, तो खुद को उसकी आंचल की मुरादों में पाया। वो बहती हवा की ठंडक, वो बहती हवा की ठंडक, बारिश का मौसम, वो बहती हवा की ठंडक, बारिश का मौसम। वो बेफिक्र भीगने के आनंद के इरादों को पाया, वो बेफिक्र भीगने के आनंद को इरादों को पाया। वक्त रुकता नहीं, कभी बढ़ता ही जाता है, वक्त रुकता नहीं, कभी बढ़ता ही जाता है। और मैंने एक दिन खुद को दुल्हन के लबादों में पाया, और मैंने एक दिन खुद को दुल्हन के लबादों में पाया। हुक उठती है दिल में पीहर याद आता है, हुक उठती है दिल में पीहर याद आता है। सब छोड़ छाड़ के खुद को उनके आशीर्वादों में पाया, सब छोड़ छाड़ के खुद को उनके आशीर्वादों में पाया। मायके की बगिया को सींचते भाई बहन भाभी, मायके की बगिया को सींचते भाई भाभी। मैंने अपने को आनंदित मीठे पकवानों के सौदों में पाया, मैंने अपने को आनंदित मीठे पकवानों के स्वादों में पाया। मैंने जब अपनी यादों की खिड़की खोली, खुद को अपने बचपन की यादों में पाया, बचपन की यादों में पाया। एक वो स्मृति जो हम बचपन से लेके बड़े तक हम कर जीते हैं, उस सब को। यूं ही रहे आवाज़ सदा मेरा माइक का, यूं ही रहे आवाज़ सदा मेरा माइक का, जहां मैंने प्यार और सम्मान को पाया। जब बेमन से ये यादों की खिड़की बंद की, जब बेमन से ये यादों की खिड़की बंद की, तो खुद को अपने बच्चों और पति के बीच में पाया। जब मैंने यादों की खिड़की खोली तो खुद को बचपन की यादों में पाया। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। एक हम लोग कोरोना काल से गुजर रहे हैं, एक वेव आ गई, दूसरी आ गई,
तीसरा भी आनी है, सारी चीज़ें करनी है, डिस्टेंस भी बनाने हैं, मास्क भी लगाना है, सैनिटाइज़र भी यूज़ करना है। ये तो अब शायद हम लोग के जीवन के साथ चलेगा और शायद इसको हम अपना के आगे ही बढ़ पाएंगे। लेकिन इस सब में एक चीज़ ये है कि हमें अपनी हिम्मत, अपना मॉरल, अपना डाउन नहीं होना है। हमारे मन में ये विश्वास रहना चाहिए कि जो भी समस्या है, थोड़ा सा नेटवर्क इशू हुआ, अब जुड़ गई हूँ मैं। माना मुश्किलें दौर से गुज़र रही है ज़िंदगी, माना मुश्किलें दौर से गुज़र रही है ज़िंदगी, अभी भी ज़िंदगी जीने का जज्बा बाकी है, अभी भी ज़िंदगी जीने का जज्बा बाकी है। सूरज ने निकलना नहीं छोड़ा है, धूप आ रही है, सूरज ने निकलना नहीं छोड़ा है, धूप आ रही है। आज आशाओं की किरणों को खिलाना बाकी है, आज आशाओं की किरणों को खिलाना बाकी है। फिजा में पवन बह रही है यूं मद मस्त होकर, फिजा में पवन बह रही है यूं मद मस्त होकर, इस हवा में खुशियों की खुशबू घुलना अब अभी बाकी है, इस हवा में खुशियों की खुशबू घुलना बाकी है। बाग बगीचों में कलियों से फूल बन रहे हैं, बाग बगीचों में कलियों से फूल बन रहे हैं, दिलों में उम्मीदों का कमल खिलाना बाकी है, दिल में उम्मीदों का कमल खिलाना बाकी है। कुछ ज़िंदगी की जंग जीत रहे हैं, कुछ हार भी रहे हैं, कुछ ज़िंदगी की जंग जीत भी रहे हैं, कुछ हार भी रहे हैं, मगर ए दोस्त डरना नहीं, अभी जीतना बाकी है, मगर ए दोस्त डरना नहीं, अभी जीतना बाकी है। दूरियों ने नज़दीकियों पे लगाए हैं पहरे, दूरियों ने नज़दीकियों पे लगाए हैं पहरे, कुछ पल ठहर अभी महफिलों का सजना बाकी है, कुछ पल ठहर महफिलों का सजना अभी बाकी है। हर तरफ डर और दहशत का माहौल बना है, हर तरफ डर और दहशत का माहौल बना है। अरे खौफ से निकल तू, हंसना हंसाना बाकी है, अरे खौफ से निकल तू, हंसना हंसाना बाकी है। माना मुश्किलें दौर से गुज़र रही है ज़िंदगी, पर अभी भी ज़िंदगी जीने का जज्बा बाकी है और इसी को हमें हमेशा कायम रखना चाहिए। और जब उस समय जब हुआ था ये लॉकडाउन शुरू हुआ था, तो उस समय ऐसे हालात हो गए थे, हर तरफ से ख़राब खबरें कि कहीं कुछ गड़बड़ हो गया, कहीं कुछ गड़बड़ हो गया। मैं इतना ख़राब हो चुका था कि उस समय बस भगवान के सामने मैं जब भी प्रार्थना करती थी तो ये कहती थी, भगवान इन परिस्थितियों से बाहर निकालो, सब कुछ ठीक करो। और उस समय मेरे मन में एक ये गीत मैंने बना डाला, उसको आप लोगों के सामने प्रस्तुत करती हूँ मैं। ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो। ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो। करे हम सब तेरी पूजा, मांगे बस एक दुआ, करे हम सब तेरी पूजा, मांगे बस एक दुआ। अब तो विराम कर दो, ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो। है परेशान ये इंसान, सूझत ना कोई उपाय, है परेशान ये इंसान, सूझत ना कोई उपाय। अब दो की माँ कर दो, ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो। माना कसूर हमारा कुदरत से किया खिलवाड़, माना कसूर हमारा कुदरत से किया खिलवाड़। अब तो निदान कर दो, ईश्वर मेरे मौला मेरे कर दो बस एक काम, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो।
ईश्वर मेरे मौला मेरे, ईश्वर मेरे मौला मेरे, ईश्वर मेरे मौला में कर दो बस एक काम कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो, सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो, कि सबकी सांस बख्श दो, हो सांस बख्श दो। और अब इसके आगे एक गणाक्षरी छंद भारतीय नारी। भारतीय नारी के स्वरूप को मैंने इस गणाक्षरी छंद में प्रस्तुत करने का प्रयास किया है, तो सुनाती हूँ मैं। किनारेदार साड़ी में बंधी भारतीय नारी, किनारेदार साड़ी में बंधी भारतीय नारी, कमर तक गेसु है भर मांग लाल है। किनारेदार साड़ी में बंधी भारतीय नारी, कमर तक गेसु भर मांग लाल है। माथे पे सुहाग की सिंदूरी गोल बिंदिया, भोली सी सूरत ये लगती कमाल है। माथे पे सुहाग की सिंदूरी गोल बिंदिया, भोली सी सूरत ये लगती कमाल है। लज्जा ममता गुड़ ये में ये धैर्य और साहस, लज्जा ममता गुड़ में ये धैर्य और साहस, त्याग व बलिदान से हुई विशाल है। जीवन के अनेकों ये रूपों में भर के आई है, इसमें शक्ति भी खूब गजब ये ढाल है। जीवन के अनेकों ये रूपों में भर के आई है, इसमें शक्ति भी खूब गजब ये ढाल है। कहते हैं आदमी के पीछे भी यही होती है, मकान को घर बना अजब ही चाल है। कहते हैं आदमी के पीछे भी यही होती है, मकान को घर बना अजब ही चाल है। देती है अपना पुत्र धरती माँ की सेवा में, करते निछावर ये ममता निहाल है। धरती माँ की गोद में जन्मी कई माताएं हैं, सीता लक्ष्मी राधा मीरा कितनी कमाल है। धरती माँ की गोद में जन्मी कई माताएं हैं, सीता लक्ष्मी राधा मीरा कितनी कपाल है। आज की नारी नर से आगे बढ़ के चली है, नहीं कोई ऐसा छे जो उसे मलाल है। आज की नारी नर के आगे बढ़ के चली है, नहीं कोई ऐसा छे जो उसे मलाल है। तो ये मेरी एक उसमें कविता और एक सार छंद का छंद पकैया, एक सार छंद, उसमें मैंने छंद पकैया लिखने का प्रयास किया है। बहुत छोटा सी 2-3 लाइनें। छन पकैया टिप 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 टिप, छन पकैया टिप टिप बरखा आई। छन पकैया टिप टिप बरखा आई, कोयल गाय मयूर नाचे कैसी खुशियाँ आई। कोयल गाय मयूर नाचे कैसी खुशियाँ आई। छन पकैया टिप टिप बरखा आई, कोयल गाय मयूर नाचे कैसी खुशियाँ छाई, कैसी खुशियाँ आई। और इसके आगे एक मेरा शेर, बूंदों का आज धरती पे त्योहार हो गया। बूंदों का आज धरती पे त्योहार भी हो गया, मौसम भी आज देखो खुशगवार हो गया। मौसम भी आज देखो खुशगवार हो गया। आजकल मौसम सब जगह बारिशें हो रही हैं, बहुत अच्छा सा मौसम हो रखा है, तो उसी के ऊपर ये मेरा शेर था। और एक शेर और मैं पढ़ने जा रही हूँ। मन को बच्चा बना दिया मैंने, मन को बच्चा बना दिया मैंने, हर फिक्र को दिल से मिटा दिया मैंने, हर फिक्र को दिल से मिटा लिया मैंने। ना कोई अब नफरत है और ना उल्फत, ना कोई अब नफरत है और ना उल्फत, तमन्नाओं का बाग सजा लिया मैंने, तमन्नाओं
का बाग सजा लिया मैंने, मन को बच्चा बना लिया मैंने, मन को बच्चा। नरेश उनियाल से दिख रहे हैं, उनका बहुत बहुत हार्दिक आभार। और अवधेश कुमार जी, आप लोग का बहुत आभार। सुतपा भारती जी, आप सबका भी आभार। मेरे को नहीं दिख रहे कमेंट्स, ठीक से नहीं दिख पा रहे हैं, लेकिन जो लोग भी सब लोग जुड़े हुए हैं, आप सबका हार्दिक आभार। मैं कमेंट्स नहीं देख पा रही हूँ, इसके लिए क्षमा चाहूँगी। तो आप लोग बराबर उत्साहवर्धन कर रहे हैं। चलिए इससे आगे बढ़ते हैं। एक आंसुओं के ऊपर है मोती, जिन्हें हम कहते हैं, लेकिन उसकी आंसुओं की कीमत सबकी अलग अलग होती है, और उसको मैंने इसमें पढ़ने का प्रयास किया है। छलक जाते हैं आंखों से नमक के जो ये मोती, छलक जाते हैं आंखों से नमक के जो ये मोती, एहसासों से भरे होते हैं आंखों के ये मोती, एहसासों से भरे होते हैं आंखों के ये मोती। इसी में प्रेम, नफरत, त्याग और ममता भी है, इसी में प्रेम, नफरत, त्याग और ममता भी है। अनेक रंगों के होते हैं बड़े अनमोल ये मोती, अनेक रंगों के होते हैं बड़े अनमोल ये मोती। अब आगे बंद में माँ और बच्चे का प्रेम का मैंने इसमें वर्णन किया है कि किस तरीके से जब बालक गोद में माँ की वो दूध पीता है, ध्यान दीजिएगा, जब बालक गोद में माँ की वो दूध पीता है, कभी रोता बिलखता है, कभी परेशान करता है, कभी रोता बिलखता है, कभी परेशान करता है, मगर जब भी वो आंचल को हटा के मुस्कुराता है, मगर जब भी वो आंचल को हटा के मुस्कुराता है, तभी माँ की ममता का गागर छलकता है, तभी माँ की ममता का गागर छलकता है। जब डोली आरती होती है तो संसार साथ होता है, जब डोली आरती उठती है तो संसार साथ होता है, तब मिलना भी होता है, बिछड़ना भी होता है, तब मिलना भी होता है, बिछड़ना भी होता है, दोनों के मिलने बिछड़ने में अलग बातें होती हैं, दोनों के मिलने बिछड़ने में अलग बातें होती हैं, दोनों में दुनिया रोती है, आँखों में दरिया होता है, दोनों में दुनिया रोती है, आँखों में दरिया होता है। और आगे बहुत अजीब सी बात है, इन आँखों में हम किसी के सामने अगर कुछ अपना दुख प्रकट करते हैं, लेकिन अगर दूसरा ना समझे तो हमारे आंसू बिल्कुल बेकार चले जाते हैं। उसी बात को मैंने इस बंद में पिरोने का कोशिश की है कि इन आंसुओं की कीमत को कहाँ किसी ने जाना, इन आँखों की ये कीमत को कहाँ किसी ने जाना, विवाही पैर में जिसके उसी ने इसको है जाना, विवाही पैर में जिसके उसी ने इसको है जाना। मतलब ये दुनिया में कैसे लोग रहते हैं, मतलब ये दुनिया में कैसे ये लोग रहते हैं, जब अपने दिल में पीड़ा हो तभी दर्द है जाना, जब अपने दिल में पीड़ा हो तभी दर्द है जाना, छलक जाते हैं आँखों से नमक के जो ये मोती। तो इन आंसुओं का दर्द अपने आप में कितना अलग होता है, इसको मैंने बताने का प्रयास किया। आप सभी लोग जो भी लोग जुड़े हुए हैं उन सब का मैं बहुत हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। और कमेंट सब आने बंद ही हो गए हैं,
दिख ही नहीं रहा है मुझे। तो अब इसी के साथ मैं आगे काव्य पाठ बढ़ाती हूँ। एक हमारी लाइफ में सुबह से उठ के जो एक पहली चीज़ होती है वो शुरू होती है, और हमारे जीवन में उसका क्या महत्व है, क्या क्या होता है, उसको मैंने अपनी इस कविता में पिरोने का प्रयास किया है, और इसका नाम है चाय। इस पर ध्यान दीजिएगा, एक एक बंद इसका मैंने किस तरीके से लिखा है कि चाय, जब हम सुबह उठते हैं तो हमें सबसे पहले इच्छा ये होती है कि भाई चाय मिल जाए फिर हमारी आंखें खुलें। तो सुनिए इस बात को। होठों को छुआ और अंग में मिली, होठों को छुआ अंग में मिली, सुबह की ताजगी देख के गई। होठों को छुआ अंग में मिली, सुबह की ताजगी देख के गई। मन हर्षित हुआ रूप पुलकित हुआ, मन हर्षित हुआ रूप पुलकित हुआ। चाहे तुम मेरी चाहत बन गई, चाहे तुम मेरी चाहत बन गई। तुम मेरी खुशी और गम में मिली। अगर कोई भी दिक्कत होती है, परेशान होते हैं तो भी चाय बनाते हैं, खुश होते हैं तो भी चाय बनाते हैं। तो उस बात को मैंने पिरोया है इस कविता में। तुम मेरी खुशियों और गम में मिली, तुम मेरी ज़िंदगी में घुल सी गई। तुम मेरी खुशी और गम में मिली, तुम मेरी ज़िंदगी में घुल सी गई। तीज त्योहार हो या रूठना मनाना, तीज त्योहार हो या रूठना मनाना, शायद तुम यारों की महफिल बन गई, शायद तुम यारों की महफिल बन गई। हम सबको इसी की ताकत मिली, हम सबको इसी की ताकत मिली। आसाम दार्जिलिंग की शान बन गई, आसाम दार्जिलिंग की शान बन गई। पी के तुम्हें लोग क्या क्या बन गए, पी के तुम्हें लोग क्या क्या बन गए। चाय तुम देश की ताकत बन गई, चाय तुम देश की ताकत बन गई। ये चाय से हमें बाहर से बहुत पैसा आता है, एक्सपोर्ट होती है ये बाहर पे। और दूसरी बात, आजकल चाय तंदूरी चाय जगह जगह तंदूरी चाय मिलने लगी है, एक बहुत बड़ा रोज़गार का साधन बन गया है। और इसी चाय को पीते पीते लोगों के दिमाग में इतने आइडियाज़ आते हैं, हमारे तो पोइट्री के आइडियाज़ भी चाय को पीते पीते ही आ जाते हैं। तो ये चाय हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण है। और अब इसके बाद सावन का टाइम चल रहा है, और सावन में सावन के गीत ना हो तो फिर महफिल जमती नहीं है। चलिए, तो आज हम सावन के अब गीत सुनाते हैं आपको। चलिए, अभी मिल नहीं रहा है, मैं उससे पहले आपको एक गज़ल सुना देती हूँ अपनी। शब भी अपने पूरे यौवन पर आई है, शब भी अपने पूरे यौवन पर आई है। और चांदनी देख के चांद को मुस्काई है। उनकी चाहत की तड़पन सागर सी गहरी, उनकी चाहत की तड़पन सागर सी गहरी, उसकी गहराई में मेरी तन्हाई है। शब भी अपने पूरे यौवन पर आई है। इसी चांदनी ने की है मेरी रुसवाई, इसी चांदनी ने की है मेरी रुसवाई। आँखों में तारों के मोती भर लाई है, आँखों में तारों के मोती भर लाई है। शब भी अपने पूरे यौवन पर आई है। नशा ख्वाहिशों का है रातों के पहरों में,
नशा ख्वाहिशों का है रातों की पहरों में, मेरे दिल में मैं भी कुछ मस्ती ही छाई, मेरे दिल में कुछ मस्ती सी छाई है। शबी अपने पूरे यौवन पर आई है, झरना को तो आदत है धुन में बहने की, झरना को तो आदत है धुन में बहने की, भले इसी धुन में उसने ठोकर खाई है, भले इस धुन में उसने ठोकर खाई है। शबी अपने पूरे यौवन पर आई है, शबी पूरे यौवन पर आई है। और इसी के साथ मेरा एक गीत, सावन गीत। चूड़ी बोले कंगना बोले, चूड़ी बोले कंगना बोले, सजना आने वाले हैं, सजना आने वाले हैं, सज सबर के मैं शर्माऊं, सज सबर के मैं शर्माऊं, दर्पण से घबराऊं मैं, दर्पण से घबराऊं। चूड़ी बोले मेरा कंगना बोले, अब के साजन आएंगे मैं उनसे ना बोलूँगी, अब के साजन आएंगे मैं उनसे ना बोलूँगी, जितना भी तड़पाया है मैं रूठ के यूँ बैठूँगी, जितना भी तड़पाया है मैं रूठ के यूँ बैठूँगी। पर जब भी वो सामने आए, पर जब भी वो सामने आए, खुद को रोक न पाऊँ मैं, खुद को रोक न पाऊँ। चूड़ी बोले कंगना बोले, चूड़ी बोले कंगना बोले, सजना आने वाले हैं, सजना आने वाले हैं, चुनरी ओढ़ के आऊँगी मैं घूंघट ना खोलूँगी, चुनरी ओढ़ के आऊँगी मैं घूंघट ना खोलूँगी। मन ही मन घबराऊँ मैं खुद में सिमटे जाऊँ, गन ही मन घबराऊँ मैं खुद ही सिमटी जाऊँगी। चंदा तू भी मेरी सुनना, चंदा तू भी मेरी सुनना, बादल में छिप जाना रे, बादल में छिप जाना। चूड़ी बोले मेरा कंगना बोले, चूड़ी बोले कंगना बोले, सजना आने वाले हैं, सजना आने वाले हैं, सजना आने वाले हैं, सजना आने वाले हैं। और अब इसके आगे आप सभी लोग जो लोग मुझसे जुड़े हैं सबका बहुत बहुत आभार, और देवेंद्र जी आपका बहुत बहुत आभार, सरन जी जुड़े हैं उनका बहुत बहुत आभार, जो लोग भी जुड़े हुए हैं इस मंच से सबका मैं आभार व्यक्त करती हूँ। और इसी के साथ अब एक मेरा फेवरेट सावन का गीत है, जिसे मैंने अब से 7-8 साल पहले लिखा था, मुझे पता भी नहीं था कि कभी मैं इस लाइन में आ जाऊँगी और इस तरीके से मैं इस गाने को गाने लगूँगी। तो आज का ये सावन गीत। सावन सावन आया मन भावन आया, सावन सावन आया मन भावन
आया, सजना मेरे साथ है, खुशियों की बरसात, सावन सावन आया, सावन सावन आया। अमवा की डार पे झूले पड़ गए, कोयल गाए मेघ मलार। अमवा की डार पे झूले पड़ गए, कोयल गाए गीत मेघ मलार। जंगल में मोर नाचे, देखो आई कैसी बहार। पूर्वा चले काली घटा बहे, पूर्वा चले काली घटा बहे, सजना मेरे साथ है, खुशियों की बरसात, सावन सावन आया रे मन भावन। आया सावन सावन आया रे मन भावन आया। दानी चुनरिया ओढ़ के मैं छुपती छुपाती आऊं, धानी चुनरिया ओढ़ के मैं छिपती छिपाती आऊं। सजना के संग झूलू झूला चूड़ी ऊंचे, धानी चुनरिया ओढ़ के मैं छुपती छुपाती आऊं। धानी चुनरिया ओढ़ के मैं छिपती छिपाती आऊं। सजना के संग झूलू झूला ऊंची पेंग बढ़ाऊं, चूड़ी कन कन करे कि पायल छन छन बजे, कि चूड़ी कन कन करे कि पायल भंचन बजे, सजना मेरे साथ है, खुशियों की सौगात, सावन सावन आया रे मन भावन। आया कि सावन सावन आया रे मन भावन। आया कि साजन सावन आया रे सावन सावन आया कि मन भावन आया। तो मेरा ये सावन गीत, और आगे मैं आपको अपनी एक गज़ल सुना रही हूँ। गज़ल मेरे, तुमने जब से देख लिया है दिल तेरा ही कायल है। तुझको जब से देख लिया है दिल तेरा ही कायल है। प्रीतम मेरी बतला दे तू क्या ये तेरे काबिल है। प्रीतम मेरी बतला दे तू क्या ये तेरे काबिल है। आ भी जाए हमदम मेरे दिल ने आज पुकारा है। आ भी जाए हमदम मेरे दिल ने आज पुकारा है। तू ही मेरा जीवन साथी, तू ही मेरा हामिल है। तू ही मेरा जीवन साथी, तू ही मेरा हामिल है। तुझको अपना मान लिया अब तुझसे कैसा शर्माना। तुझको अपना मान लिया अब तुझसे कैसा शर्माना। मुझको इतना बतला दे बस क्या तू मुझ में शामिल है। मुझको इतना बतला दे बस क्या तू मुझ में शामिल है। मैं तेरे दिल में बस जाऊं, दिल ने ऐसा ठान लिया। मैं तेरे दिल में बस जाऊं, दिल ने ऐसा ठान लिया। तेरा प्यार सुझाता मुझको बाकी दुनिया बातिल है। तेरा प्यार सुझाता मुझको बाकी दुनिया बातिल है। तेरी मेरी उल्फत का बस यूं ही रोज़ झरे झरना। तेरी मेरी उल्फत का बस यूं ही रोज़ झरे झरना। तुझको पालूं दिल में बसा लूं तू ही मेरा साहिल है। तुझको पालूं दिल में बसा लूं तू ही मेरा साहिल है। तुझको जब से देख लिया दिल तेरा ही कायल है। तुमको जब से देख लिया दिल तेरा ही कायल है। और जो लोग भी जुड़े हैं उन सबका हार्दिक आभार व्यक्त करती हूँ। और अब समय भी अब समापन की तरफ बढ़ रहा है, और एक आखिरी गीत सुना देती हूँ मैं आप लोगों को। एक गीत। गोरी चांद सा मुखड़ा दिखा के अपनी लाज का घूंघट डाल के। गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपनी लाज का घूंघट डाल के। बचना तो संभलना तो खड़े लुटेरे यहाँ पे।
गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपनी लाज का घूंघट डाल के, गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपनी लाज का घूंघट डाल के, बचना तू संभलना तू खड़े लुटेरे जहाँ के, गोरी नैनों का जादू बचा के अपनी गालों की लाली छिपा के, गोरी नैनों का जादू बचा के अपनी गालों की लाली छिपा के, बचना तू संभलना तू खड़ी लुटेरे जहाँ के, गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपनी लाज का घूंघट डाल के, गोरी हाथों की चूड़ी खनका के अपनी पैरों की पायल बजा के, गोरी चांद की हाथों की चूड़ी खनका के अपनी पैरों की पायल बजा के, बचना तू संभलना तू खड़े लुटेरे जहाँ के, गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपनी लाज का घूंघट डाल के, गोरी चांद सा मुखड़ा छिपा के अपने चांद लाज का घूंघट डाल के, बचना तू संभलना तो खड़ी लुटेरे जहाँ के, ला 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 ला। और एक अपना मुक्तक पढ़ने जा रही हूँ। आसमान ने चेहरे पर बदली का घूंघट डाला है, आसमान ने चेहरे पर बदली का घूंघट डाला है, आज घटाओं के संग वो प्रीतम से मिलने वाला है, आज घटाओं के संग वो प्रीतम से मिलने वाला है, छेड़ रही पुरवाई भी मधुर तराना कोई, छेड़ रही पुरवाई भी मधुर तराना कोई, बूंदों की चून से ये दिल हुआ मत वाला है, बूंदों की चून से ये दिल हुआ मत वाला है, आसमान ने बदली का घूंघट डाला है। और जाते ही चलते चलते एक अंतिम गीत मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत करती हूँ और फिर विदा लेते हैं। एक लास्ट गीत। उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, बदला मौसम आए बरसात हो गई, उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, बदला मौसम आए बरसात हो गई, क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ और क्यों हुआ, क्या हुआ कैसे हुआ कब हुआ और क्यों हुआ, यूं आँखों ही आँखों में रात हो गई, यूं आँखों ही आँखों में यूं रात हो गई, बदला मौसम आए बरसात हो गई, उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, बदला मौसम और बरसात हो गई, माई ना अब और कोई तेरे नाम ये चाहत हुई, माई अब और कोई तेरे नाम ये चाहत हुई, आज दिल से साजन की मुलाकात हो गई, आज दिल से साजन की मुलाकात हो गई, बदला मौसम आए बरसात हो गई, उनसे बातों
ही बातों में क्या बात हो गई, बदला मौसम और ये बरसात हो गई। उन्होंने भी इज़हार किया, एक इशारा दे दिया। उन्होंने भी इज़हार किया, एक इशारा दे दिया। दोनों को एक दूजे की आदत हो गई, दोनों को एक दूजे की आदत हो गई। बदला मौसम और ये बरसात हो गई। उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई, उनसे बातों ही बातों में क्या बात हो गई। बदला मौसम और ये बरसात हो गई, बदला मौसम और ये बरसात हो गई। बदला मौसम और ये बरसात हो गई। अब विदा होने का वक्त आ गया है। मैं गीत के मीत मंच को मैं बहुत नमन करती हूँ और साथ में देवेंद्र दीवान जी का बहुत बहुत आभार व्यक्त करती हूँ, जिन्होंने मुझे इस मंच के लिए आमंत्रित किया और मुझे अपना काव्य पाठ प्रारंभ करने, काव्य पाठ सुनाने का मौका दिया। और साथ ही जो मेरे साथ जो भी इस मंच से जो लोग भी जुड़े हैं, उन सबका बहुत बहुत आभार जो आप लोग आए और आप लोगों ने आके मेरा उत्साह वर्धन किया। तो अब चलिए विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे कभी। धन्यवाद, नमस्कार।